यार मारो, किधर हो आप सब? मेरे 5 किल। मेरे 15। हाँ भाई, प्लेयर है बंदे भाई। 16। ये किधर आ गया? यार इस वीडियो के शुरू में आपने एक छोटा सा क्लिप देखा होगा जो मैं अपने दोस्तों के साथ गेम खेल रहा था तो मैंने रिकॉर्ड किया। उसमें आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि मेरी आवाज़ भी रिकॉर्ड हो रही है, उसके अलावा मेरे दोस्तों की आवाज़ भी रिकॉर्ड हो रही है, उसके अलावा गेम का सिस्टम साउंड भी रिकॉर्ड हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें कैसे हुई हैं, यही तरीका आज की इस वीडियो में आपको बताता हूँ। मुझसे मेरे एक सब्सक्राइबर ने क्वेश्चन पूछा था 4-5 दिन पहले या एक हफ्ता पहले कि भाई हम किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में पबजी का इंटरनल साउंड, उसके अलावा अपने माइक्रोफोन का साउंड, उसके अलावा अपनी कमेंट्री का साउंड, ये सारा कुछ रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यार मैंने उसको उस टाइम जवाब नहीं दिया। मैंने कहा कि मैं इस टॉपिक पे वीडियो बना दूंगा। तो भाई अगर आप आज ये वीडियो देख रहे हो, ये है आपका कमेंट, आपको नज़र आ रहा होगा। आज ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए डेडिकेटेड है। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हुए पबजी का इंटरनल साउंड, माइक्रोफोन साउंड, उसके अलावा अपनी कमेंट्री और अपने दोस्तों की आवाज़, सारा कुछ मुकम्मल पैकेज इस एक 100% वर्किंग ट्रिक के ज़रिए रिकॉर्ड कर सकते हो। यार जितनी भी वीडियोस हैं यूट्यूब पर, मैं सबको फेक नहीं कहूँगा, लेकिन मैं अपनी इस वीडियो की गारंटी 100% दूंगा कि ये बिल्कुल ओरिजिनल और वर्किंग है। अगर आप 10 साल बाद भी ये ट्रिक देख रहे हो तब भी ये वर्किंग होगी और आज भी ये वर्किंग है। और मेरे ख्याल में ये वन एंड ओनली वे है पबजी में ये सारी चीज़ें एक साथ रिकॉर्ड करने का। अगर आप लोग मुझे इस काबिल समझते हैं कि मैं आपको ठीक तरीके से गाइड कर पाऊँ तो यार आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर आप मेरी वीडियो के नीचे कमेंट अपना छोड़ सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। बगैर किसी देर के यार वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ मुकम्मल तरीका। इसके लिए यार सिर्फ और सिर्फ आपको 2-3 चीज़ें चाहिए होंगी। सबसे पहले ऑब्वियसली आपको मोबाइल फ़ोन चाहिए होगा जिसमें आप पबजी खेलेंगे, आपका प्राइमरी स्मार्टफोन। उसके अलावा आपको एक और स्मार्टफोन या फिर आपको कोई एक ऑडियो रिकॉर्डर चाहिए होगा या फिर आपको कोई लैपटॉप या पीसी चाहिए होगा। पीसी तो खैर नहीं, हाँ अगर आप अपने पीसी को यूज़ करना भी चाहो तो इस प्रोसीजर के लिए कर सकते हो। अब यहाँ पे हम यूज़ करेंगे दूसरा मोबाइल फ़ोन। यहाँ पे अब हमारे पास 2 स्मार्टफोन आ गए। उसके अलावा आपको एक हैंड्स फ्री चाहिए होगी इस प्रोसीजर के लिए। अब सबसे पहले आपने क्या काम करना है, सबसे पहले आपने अपने ये प्राइमरी स्मार्टफोन में जिसमें आपने गेम खेलनी है इसकी सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद आपने जाना है यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेटिंग्स में और वहाँ पे जाके आपने ऑडियो रिकॉर्ड सिस्टम साउंड को आपने एनेबल कर देना है। अब ये वाला जो है ना ट्रिक तो नहीं है, खैर बिल्कुल ओरिजिनल प्रोसेस है। ये वाला प्रोसेस किसी मोबाइल फ़ोन में काम करता है और किसी में काम नहीं करता। अनफॉर्चुनेटली मेरे मोबाइल फ़ोन में ये प्रोसेस काम नहीं कर रहा। मैं इसको जब ऑन करता हूँ उसके बावजूद भी मेरे मोबाइल फ़ोन में पबजी की जो है ना इंटरनल सिस्टम साउंड वो रिकॉर्ड नहीं होती, लेकिन उसका भी मैं आपको सोल्यूशन दूंगा। ये वीडियो यूनिवर्सल है, हर किस्म के लोग, सस्ते महंगे अच्छे बुरे स्मार्टफोन्स यूज़ करने वाले सारे लोग इस वीडियो को देख के फ़ायदा उठा सकते हैं। अब सबसे पहले आपने ये वाला सिस्टम आपने अनेबल करके देख लेना है, सिस्टम साउंड को आपने अनेबल कर लेना है। अगर आप इसको अनेबल नहीं भी करते तब भी कोई ख़ास मसला आपको नहीं आएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने अपनी गेम में चले जाना है। गेम को आपने स्टार्ट करने से पहले आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग को जो है ना वो स्टार्ट करना है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करने से पहले भी आपने एक प्रोसीजर करना है और वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो दूसरा मोबाइल फ़ोन हमने अपने पास रखा था ना, इसमें आपने हैंड्स फ्री लगा लेनी है। हैंड्स फ्री लगाने के बाद इस मोबाइल फ़ोन में आपने जाना है ऑडियो रिकॉर्डिंग के ऑप्शन में। जब आप इसमें ऑडियो रिकॉर्डिंग के ऑप्शन में चले जाएंगे तब आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट करना है अपने प्राइमरी मोबाइल फ़ोन से। हैंड्स फ्री को नॉर्मली आपने वेयर कर लेना अपने ईयर्स में और माइक्रोफोन यहाँ पे आएगा। कोशिश करनी है आपने अपने प्राइमरी मोबाइल फ़ोन को इस मोबाइल फ़ोन के पास ही रखना है या फिर हैंड्स फ्री के पास ही रखना है। अब आपने क्या करना है, इस मोबाइल फ़ोन में आपने ऑडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देनी है और मेक श्योर कि आप दोनों काम एक ही टाइम स्टार्ट करें। इस मोबाइल फ़ोन में आपने स्टार्ट कर देनी है अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग पबजी की, इस मोबाइल फ़ोन में स्टार्ट कर देनी है ऑडियो रिकॉर्डिंग। उसके बाद आपने अपनी गेम को नॉर्मली खेलते रहना है। जब आप अपनी गेम को खेल रहे होंगे, आप अपने दोस्तों के साथ बात कर रहे होंगे, तब ये आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर से आने वाली आवाज़ डायरेक्टली आपकी हैंड्स फ्री में रिकॉर्ड हो रही होगी। अब आपकी हैंड्स फ्री आपके बोलने की आवाज़ यानी जो आपकी कमेंट्री है उसको भी रिकॉर्ड कर रही होगी। स्पीकर से आने वाली आवाज़ जो आपके दोस्त बोल रहे होंगे वो भी ये रिकॉर्ड कर रही होगी। जब आप गेम खेल रहे होंगे तो गेम में स्टेप्स की आवाज़, फायर्स की आवाज़, उसके अलावा गेम में आपके चलने की, बोलने की जो भी आवाज़ है, सारी सिस्टम साउंड, वो भी ये हैंड्स फ्री रिकॉर्ड कर रही होगी।
आपने करना क्या, आपने बस यही करना है कि आपने ऑडियो रिकॉर्डिंग और स्क्रीन रिकॉर्डिंग दोनों को मेक श्योर एक ही टाइम पे स्टार्ट करना है, 1 सेकंड का भी डिफरेंस ना हो। अगर हो भी जाए तो आपने वो एडिटिंग में ज़रा सा आगे पीछे करके उसको चेक कर लेना है। उसके बाद यार गेम कंप्लीट करने के बाद आपने ऑडियो को इस मोबाइल फ़ोन से इस मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लेना है। ज़ैपिया कर सकते हैं या फिर ब्लूटूथ के ज़रिए ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद आपकी जब सारी फाइल्स इस मोबाइल फ़ोन में आ जाएंगी, यानी रिकॉर्डिंग भी सेव हो गई, उसके बाद स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी इसी में सेव हो गई, उसके बाद आपने काइन मास्टर को ओपन करना है। काइन मास्टर को ओपन करने के बाद आपने इंपोर्ट कर लेना सबसे पहले वीडियो को, मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाली वीडियो को पहली लेयर के ऊपर। नीचे वाली लेयर पे आपने इंपोर्ट कर लेना है ऑडियो को, जो इस मोबाइल फ़ोन से हमने सेकेंडरी मोबाइल फ़ोन से प्राइमरी मोबाइल फ़ोन में हमने सेंड की थी ज़ैपिया के ज़रिए ऑडियो रिकॉर्डिंग, उसको आपने इंपोर्ट कर लेना नीचे वाली लेयर में। उसके बाद आपने चला देना है, इनको चेक कर लेना है कि कोई किसी किस्म का सिंकिंग का इशू तो नहीं है। अगर 1-2 सेकंड्स का सिंकिंग का इशू हुआ तब आप उसको आगे पीछे करके सेट कर सकते हो। उसके अलावा उसके बाद आपने सारा अपना देख लेना है एंड पे, जहाँ तक आप इसको रखना चाहते हो। शुरू में भी आप जो हिस्सा काटना चाहते हो काट लो। उसके बाद इस वीडियो को आपने कर लेना है एक्सपोर्ट 720p या 1080p, जितनी क्वालिटी में आप करना चाहो। उसके बाद आपकी वीडियो रेडी हो जाएगी। तो यार ये है 100% वर्किंग तरीका। अब आपने वीडियो के शुरू में कुछ क्लिप्स देखे होंगे जिसमें मैं अपने दोस्तों के साथ गेम खेल रहा हूँ और सारी की सारी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है। तो आपको आगे का सारा गेम प्ले मैं दिखाऊंगा। अगर आपको आज की इस वीडियो में इंटरेस्ट रहा तो यार लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर मैं डिज़र्व करता हूं कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और मैंने आपकी हेल्प की है तो प्लीज़ अपना एक नीचे छोटा सा कमेंट छोड़ के लाजमी जाना। ओके गाइज, बहुत बहुत शुक्रिया। आगे गेम प्ले एंजॉय कीजिएगा। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। ओके गाइज, थैंक यू फॉर योर टाइम, कीप वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। कोई नहीं यार, 2-4 किल्स और कर दो, हम जीत सकते हैं। सिर्फ 3 किल्स से पीछे हैं हम। कोई नहीं, Killing spree for the blue team! मैंने कोशिश पूरी की है, कर लेते हैं। अब अगर हारना है तो तुम लोगों की वजह से हारना है। किधर है बंदे? बंदे पता नहीं किधर है यार, अभी 2 रह गए हैं वैसे भी उनके। बाबा बाबा, मुझे लगता है मैं वाह यार 1 किल पीछे हैं हम। चल चल चल, 2 बराबर है, बराबर। अब कोई नजर भी आए तो वाह, किल कर। ओए यार 1 किल की वजह से हार गए। शिट। 1 किल से हार, मेरे सामने था।